हेलो, वेलकम टू माय चैनल किड्स एजुकेशन। अब तक हमने वोवेल, कॉन्सोनेंट्स और फोनिक साउंड्स के बारे में पढ़ा है। आज हम अल्फ़ाबेट्स के 26 लेटर्स की साउंड्स के बारे में पढ़ेंगे। 26 लेटर्स में 44 साउंड्स होती है। अल्फ़ाबेट के 26 लेटर्स पे 44 साउंड्स होती है। आपको पता है कि इसमें 5 वोवेल्स और 21 कॉन्सोनेंट्स लेटर्स होते हैं और इन्हीं की 5 वोवेल्स की 20 वोवेल साउंड्स होती है और 21 कॉन्सोनेंट्स की 24 साउंड्स होती है। वोवेल साउंड में आपको शॉर्ट वोवेल साउंड, लॉन्ग वोवेल साउंड, कुछ आर कंट्रोल्ड वोवेल्स मिलेंगे, कुछ डिप्थोंग्स मिलेंगी और इसी तरह आपको कॉन्सोनेंट साउंड में भी कॉन्सोनेंट साउंड्स और कुछ डायग्राफ मिलेंगे। अब हम एक एक टॉपिक को पढ़ेंगे। हम शॉर्ट वोवेल साउंड पढ़ेंगे। शॉर्ट वोवेल साउंड में सबसे पहले साउंड है अ, जैसे कैट, बैट, एप्पल। इट इज़ शॉर्ट वोवेल साउंड। नेक्स्ट हमारी साउंड है ए। जैसे एग, एंटर, बैट, सेट। नेक्स्ट ई। नेक्स्ट हमारी साउंड है ई, जैसे इंक, इग्लू, पिट, सिट। दिस इज ई। नेक्स्ट हमारी साउंड है ओ। जैसे ऑरेंज, होट, नोट। तो इट इज ओ। नेक्स्ट आ। नेक्स्ट हमारी साउंड है अ, जैसे बट, मड, अंडर। तो इट इज शॉर्ट अ। नेक्स्ट हमारी साउंड है ऊ। जैसे बुक, हुक, पुल। ये हमारी साउंड है ऊ की। तो ये हमारी 6 शॉर्ट वोवेल साउंड थी। अब हम लॉन्ग वोवेल साउंड पढ़ेंगे। लॉन्ग वोवेल साउंड में सबसे पहले साउंड है ए की। ए, और इसकी साउंड भी ए ही रहेगी। जैसे बेबी, यानी कि ब के बाद ए ही बोलेगा। टेल, टा ए ला, टेल। फेल। तो ये लॉन्ग वोवेल साउंड हुई। नेक्स्ट ई, जैसे बी, सी, ओ। जैसे बोट, कोट। तो जहाँ पर ओ थोड़ा खींच कर बोला जाए, जो हमारे शॉर्ट वोवेल साउंड में था वो था ओ, और ये है ओ। जैसे बोन। तो ये हमारा थोड़ा खींच कर बोले जाने वाला ओ है। नेक्स्ट है हमारा यू, यानी कि जिसमें यू की ही साउंड आए। जैसे यूनियन, यूनिटी। शॉर्ट वोवेल साउंड में हमारी क्या साउंड थी? ये आ, लेकिन यहाँ पर यू। नेक्स्ट हमारी साउंड है ऊ। जैसे मून, नून, यानी कि ऊ। जो हमारी शॉर्ट वोवेल साउंड थी उसमें था ऊ, जैसे बुक, हुक, और ये ऊ, लाइक मून, शून, नून, शू। तो ये हमारे लॉन्ग वोवेल साउंड हुए। ये टोटल हमारे 12 साउंड्स हो गई। नेक्स्ट साउंड हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। थैंक यू।